नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास श्रीवास्तव और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टेटर के ऊपर। तो यहाँ पे बहुत से भाई लोगों को सीलिंग फ़ैन का पार्ट वगैरह चाहिए, जो कि यहाँ पे आप डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग से नहीं ले पाते हैं, जिसके कारण आपका यहाँ पे कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर आपको यहाँ पे कोई भी सीलिंग फ़ैन का पार्ट वगैरह आपको डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग से चाहिए, डायरेक्ट का स्टेटर, रोटर, कैपेसिटर, जितना भी चीज़ होता है आप यहाँ पे ए टू जेड चीज़ ले सकते हैं। तो अभी आपको यहाँ पे हम फिलहाल में केवल विदाउट वाइंड किया हुआ स्टेटर दिखा रहे हैं। तो ये यहाँ पे मारुति का 16 पोल वाला स्टेटर, तो यहाँ पे स्पेशली आता है हमारे 42 और 36 इंच के हाई स्पीड सीलिंग फ़ैन के लिए। तो अगर आपको यहाँ पे हाई स्पीड सीलिंग फ़ैन का वाइंडिंग करना है और आपको यहाँ पे केवल स्टेटर चाहिए, तो आप यहाँ पे स्टेटर ले सकते हैं और देख सकते हैं कि एकदम फ्रेश है और ये आपको बहुत ही कम रेट में मिल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा कम रेट में मिलेगा।